क्या हुआ? अरे यार फोन रिपेयर करवाना है पर समझ नहीं आ रहा किस शॉप पे ट्रस्ट करो। इसलिए मैं हमेशा स्पेयर ले लो यूज करती हूँ। बट स्पेयर ले लो वो क्या करता है? स्पेयर ले लो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ तुम अपने फोन मॉडल और रिपेयर टाइप सिलेक्ट करते हो और फिर अपने नियर बाय ट्रस्टेड रिपेयर शॉप देख सकते हो। बस इतना ही? नहीं, शॉप की डिटेल्स, पार्टनर स्टेटस एंड कंप्लीटेड रिपेयर्स देख सकते हो। इससे डिसीजन लेना इजी हो जाता है। अच्छा, मतलब पहले से ही पता होता है किस शॉप पे जाना है? एग्जैक्टली, अंदाजा नहीं, इन्फॉर्म्ड डिसीजन। नाइस। अब से रिपेयर से पहले स्पेयर ले लो ही चेक करूंगा।